शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे जी का कल का बयान बहुत ही महत्वपूर्ण है इस देश की जो हालात बने हुई है जात और धर्म के आधार पर जिस तरह से देश को तोड़ने की साजिश सिर्फ चुनाव जीतने के लिए हो रही है राजनीतिक फायदे के लिए हो रही है उद्धव ठाकरे जी ने कहा हमारा हिंदुत्व तो, इस प्रकार का हिंदुत्व तो हमारा नहीं है ना बाला ठाकरे जी का था उद्धव जी ने कहा कि इस देश को मुसलमान हो क्रिश्चियन हो सभी कम्युनिटी को घबराया डराया जा रहा है और हिंदू और और कम्युनिटी में स्प्लिट दरार पैदा की जा रही है इसे देश को खतरा है देश टूट जाएगा मुसलमान इसलिए हमारे साथ है आज पूरा देश का खास करके महाराष्ट्र की बात हम कर रहे हैं कि बहुत से मुसलमान नेता मुसलमान कार्यकर्ता गरीब मुसलमान सामान्य मुसलमान हमारे पास आता है और कहता है कि हम आपके साथ है हम इसलिए आपके साथ है कि आपका जो तो हिंदुत्व तो है वो हमारे घर में चूल्हा जलाने वाला हिंदुत्व तो है लेकिन भारतीय जनता पार्टी का हिंदुत्व तो है वो हमारे घर जलाने वाला हिंदुत्व तो है इसलिए हम आपके साथ है और ये बहुत बड़ी बात है अब देश में घर घर में जात धर्म के आधार पर नहीं तो मानवता के आधार पर गरीबी के आधार पर घर घर में रोजगार मिलना चाहिए चूल्हा जलना चाहिए हर हाथ को काम मिलना चाहिए यह हमारा हिंदुत्व तो है राम के साथ काम भी होना चाहिए लोगों का यह हमारा हिंदुत्व तो है हमारा हिंदुत्व तो हम यहाँ इस देश में हिंदुओं का पाकिस्तान या ईरान नहीं होने देंगे ये देश बहुत बड़ा देश है कल सर जी का बयान आया इलेक्शन कमीशन को लेके कहा कि सिंबल भी छीन लिया गया पार्टी भी छीन ली गई और दूसरों को दे दी गई इस तरह से ये तो सही है ना जो शिवसेना का बारे में जो तो निर्णय हुआ है वही राष्ट्रवादी कांग्रेस के बारे में एन के बारे में हुआ है एक असेंबली से या जिसे हम पार्लियामेंट्री पार्टी है उससे दस बीस लोग टूट जाते हैं और वो पार्टी के मालिक बन जाते हैं जैसे कि यहाँ से कोई दस बारह लोग जाएंगे हथियार लेके दूसरे देश में और वहाँ अंदर घुसकर कहेंगे ये देश हमारा है ऐसा होता है क्या ऐसा होता नहीं लेकिन इलेक्शन कमीशन न्यायालय गृह मंत्रालय सभी एक दिशा में काम कर रहे हैं कि और कोई पार्टी भारतीय जनता पार्टी के सिवाय इस देश में नहीं रहनी चाहिए जो रहेंगे वो हमारे गुलाम बनकर रहेंगे सर एक नाथ शिंदे गाड़ी लंका जाएंगे उद्धव ठाकरे नेता नहीं लंका टैंज है आम्ही हनुमान आहोत सगळे लंका ही रावणाची जळते त्यांना माहीत नाही हा रामाला दाढी नव्हती दाढी रावणाला होती त्यांना रामायण वाचावं लागेल त्यांना महाभारत वाचावं लागेल काय की या महाराष्ट्राला सुसंस्कृत मुख्यमंत्री काय मिळालेले आहे यशवंतराव चव्हाणांपासून परंपरा जर आपण पाहिली उद्धव ठाकरे पर्यंत सगळे संस्कारी आणि सुसंस्कृत मुख्यमंत्री होते साहित्य कला काव्य याच्यामध्ये रमायचे लेखक त्यांच्या असायचे त्याच्यामुळे कोणाचं काय जळताय बर का हे लवकरच कळेल ना मुळात दिल्लीचीच लंका जळते लोकसभा निवडणुकीमध्ये तुम्ही ज्या लंकेत गेलेला आहात ना ती लंकाच आम्ही जाळतो आहोत तर तुमचं काय होणार ते दाडीबिडीच्या गोष्टी आम्हाला सांगू नका बाळासाहेब चोरायला वस्तू बाळासाहेब चोरायला वस्तू आहे का विचार <coughs> विचार असा चोरून मिळत नाही चोरटे भामटे यांचं राज्य जा, राज्यावर सुरू आहे आणि ते लवकरच आम्ही नष्ट करू हे असे डायलॉग बाजू आम्हाला सांगू नका आम्ही बाळासाहेब ठाकरेंच्या तालमीत तयार झालो आम्हाला अधिक चांगले डायलॉग फिरता येतात मुख्यमंत्री का बयान आहे की दाढी पे हात फिराव फिराव ना दाढी पे हात तुम्हाला दाढी जो है वो दिल्ली के हात मे हा ये दिल्ली के हाथ में है वो दिल्ली वाले आपके दाढ़ी जब चाहे खींच लेते और दिल्ली में बुला लेते आप और लंका की बात मत करिए आपकी लंका है आप रावण है सब लोग आप रामायण पढ़ लीजिए रावण की लंका जली थी और महाराष्ट्र में राम का वास्तव्य था हाँ पंचवटी में महाराष्ट्र में आप थोड़ा तो रामायण पढ़ लीजिए और बाद में बात कर ली सर भाजपा ने छत्रपति शिवाजी महाराज अपमान का राज्य सभा दी मग त्याच्यावरती तुमचे सध्याचे जे मुख्यमंत्री आहेत दाढीवाले हा दाढीवाले काडीवाले त्यांना विचारा याच्यावर तुमचं काय मत आहे की छत्रपती शिवाजी महाराजांचा अपमान करणाऱ्या व्यक्तीला राज्यसभा परत दिली याच्यावर तुमचं काय मत आहे का आता कोणाची लंका तुम्ही जाळणार आहात की तुमच्या शेफ्टीला आग लावून घेताय हा लंकेला नाही तुमच्या दाढीलाच आम्ही आग लावणार आहोत तुमची दाढीच आम्ही पेटवणार आहोत हे लक्षात घ्या त्यांना सांगा जाऊन ऐकत असेलच ते आता आज मी मुद्दाम त्यांचा गुंडांचा फोटो टाकला नाही गॅप दिलेली आहे विश्रांती जरा घाबरले आहेत ते अस्वस्थ आहे झोप येत नाही त्यांना कारण लवकरच असे काही फोटो माझ्याकडून येणार आहेत बरं का की अमित शहाना सुद्धा विचार करावा लागेल की काय माणूस नेमलाय पेन्शन आहे वो नॉट रीचेबल आ रहे हैं उनका फोन स्विच ऑफ आ रहा है और उन्हें ढूंढने के लिए पुलिस प्रशासन को नीतीश सरकार की तरफ से लगाया गया है देखिए नीतीश तरीके से ये पुलिस प्रशासन नहीं ये अमित शाह के पुलिस हो गए दिल्ली ये दिल्ली का खेला है ना तो दिल्ली वाले ढूंढेंगे उनको लेकिन मेरे हिसाब से मेरी जानकारी है वो जो खेला हो रहा है बिहार में वो दिल्ली के लिए और नीतीश अस्थस्त है झोपेट नहीं देना कारण लवकरच असे काही फोटो माझ्याकडे देणार आहेत बरे का की अमित सुद्धा विचार करावा लागेल काय माणूस नेमलाय पेन्शन आणि जदयू के चार जो हैं वो नॉट रिचेबल फोन स्विच ऑफ पुलिस प्रशासन कोटी सरकार केली प्रशासन ये अमित के केलीस होगे दिल्ली ये दिल्ली का खेला है ना तो दिल्ली वाले ढूंढेंगे उनको लेकिन मेरे हिसाब से मेरी जानकारी है वो जो खेला हो रहा है बिहार में वो दिल्ली के लिए और नीतीश बाबू के लिए पलटूराम के लिए इतना आसान नहीं हो रहा है कुछ भी हो सकता है शाम तक अच्छी खबर आ जाएगी प्रकरण पोलिस काम पुलिस ने करू दिया खरोसाना कदी तो। कदी अभी काम कराएं संधि मिलाली ना प्रत्येक वेला कंडा कदिंत्रिक अच्छी बात है जो है विपक्ष की तरफ ऐसी आवाज उठाई जा रही थी हमने उठाया ना हमने उठाया आवाज अब आ रहे है तो उनका स्वागत है चलिए तो तो